iPhone 14, इसका ग्लास ब्रोकन है, ये आप देख सकते हैं डिस्प्ले पे। इसका करते हैं ग्लास चेंज। ये हमने निकाला है इसका ग्लास, कोई एरर कोई अननोन पार्ट नहीं आता ग्लास चेंज करने में। इसको करते हैं फिक्स। ये बिल्कुल प्रॉपर वर्किंग में है डिस्प्ले, ये देख सकते हैं। ये हमने लगा दिया है इसमें ग्लास नया, ये हो गया हमारा बिल्कुल ग्लास चेंज, बिल्कुल प्रॉपर फिटिंग के साथ, कोई अननोन पार्ट कोई एरर नहीं है, प्रोटोन वगैरह सब वर्किंग है। जिस भाई को भी काम कराना है वो कांटेक्ट करे और पेज को फॉलो करें।